काश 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 मेरे पास जो है ना इतना राशन होता, मैं सब तक पहुंचा सकता। पता नहीं कितने लोग हैं जो पीछे भाग रहे थे, पता नहीं कितने लोग हैं जो कह रहे थे यार हमें राशन दे दो, हमें राशन दे दो। मतलब ये मेरे पास अल्फाज नहीं है, खुदा की कसम है, हाथ जोड़ के आपको कहता हूँ कि आप जो है ना अलीपुर और इसके नवाई एरियाज के अंदर आएँ, खुद ही आप आके उनको विजिट करें, खुद ही आकर जो है ना आप उनको राशन पहुँचाएँ। कम से कम यार एक वक्त का खाना ही पहुँचा दे यार। लोग अपने बच्चों के साथ, अपने सामान के साथ रोडों पे आए हुए हैं यार। आप आगे देखेंगे ये कयामत सुगरा के मनाजिर है। मैं खुदावंद की जात का शुक्रगुजार हूँ कि यार हम अपने घरों में सुकून से बैठे हुए हैं। ये लोग खुद जो है ना रोडों पे पड़े हुए हैं अपने बच्चों के साथ, अपने सामान के साथ। आप कितने सुकून से घर पे बैठे हुए। अल्लाह का वास्ता है आपको, आप खुद है, खुद आके यहाँ पर खुद काम करे। आप आगे देखिए, इन लोगों के लिए कुछ बेहतर आप कर सकेंगे। मैं गाड़ी को रोक दो, पता नहीं कितने लोग इकट्ठे हो जाते हैं मेरे सामने राशन मांगने के लिए। अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र। बंद कर यार, बंद करना, छोड़।